أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء الصيف فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم صدق الله العظيم. آمين. سبحان الله الحمد لله. السلام علیکم ایوریون نیوز کی خصوصی رمضان ٹرانسمیشن کے ساتھ احسان رمضان میں آپ کو خوش آمدید کریں گے اور میں ہوں مختار احمد اور میں ہوں ارسلہ طاہر. سبھی دیکھنے سننے والوں کو, حاضرین اور ناظرین کو میری جانب سے بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور ناظرین, اس وقت ہم ماشاءاللہ سے 11ویں جو 16ویں جو سحری ہے اس میں داخل ہو گئے. کل انشاءاللہ تعالی ہم 16واں روزہ جو ہے وہ اختیار کریں گے. اور پروگرام کے آغاز میں ہی جیسے کہ ہمیشہ میں کرتی ہوں کہ سب سے پہلے وہ تمام لوگ جن کا تعاون رہتا ہے میٹرو نیوز کے علاوہ, جتنے لوگوں کا ہمارے ساتھ کوآپریشن ہے, تعاون ہے, ان کو ضرور ہم چاہتے ہیں کہ اپریشیٹ کریں. اس وقت میں بات کروں گی سب سے پہلے اپنے اس حسین اس سے خوبصورت سے ڈریس کا جس کو بنایا ہے ایز یوزول سب لائن ٹرینڈز نے. سب لائن ٹرینڈز آفیشیل ان کا انسٹاگرام ہینڈل ہے, آپ بھی جائیے چیک آؤٹ کیجیے. بہت زبردست کلیکشن, اور اس وقت عید کا موقع جیسا کہ آنے والا ہے, آپ کو زبردست سے ڈریس جو ہے وہ یہاں پر ملیں گے. ساتھ ہی ساتھ ہم تھینک یو کریں گے ساراز پرفیوم کا, عمان سے آئی خوشبو پاکستان کو مہکا رہی ہے, ان کا بھی بہت بہت شکریہ. ساتھ ساتھ بات کریں گے الطاہر کلینکس کی. ہماری اسکن کے مسائل ہوں یا ہمارے بالوں کے مسائل ہوں, اسکن پر بہت سارے جو ہے پرابلم آ جاتی ہے ویدر کی وجہ سے یا کھانے پینے کی وجہ سے, ٹین ہو جاتی ہے, سن برن ہو جاتا ہے, ایکنے ہو جاتا ہے, ایسے کوئی بھی مسائل ہیں تو آپ یہاں سے فیشل بھی لے سکتے ہیں. اور اگر بالوں میں آپ کو ایشو آ گیا ہے, خدا نہ خواستہ کہ آپ کو ہیئر ٹرانسپلانٹ کی ضرورت ہے, تو ایک ہی چھت کے نیچے آپ کو یہ تمام سہولتیں بہت کوالیفائڈ ڈاکٹرز اور اچھے اسٹاف کے ساتھ میسر ہوں گی. ساتھ ہی ساتھ بات کریں گے روایت کوکنگ آئل کی, جن کا کہنا ہے جی برسوں کی روایت اور آج کا انداز. جی کیا بات ہے, بالکل جی. اس کے ساتھ ساتھ جب اٹائر کی بات آ رہی ہو تو پھر مجھے بھی پیچھے نہیں رہنا بالکل. چاہیے اور حبیب کلیکشن جو کہ ہمیشہ کی طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج بھی میچنگ, اور اسی طریقے سے جو ہے وہ سلسلہ ظاہر رمضان المبارک, اگر آپ بھی چاہتے ہیں اچھے سے اچھے کپڑے پہنے اور خوب سے خوب تر نظر آئیں, اور اس کے ساتھ اگر آپ چاہتے ہیں کہ عید پہ اور عید کے ساتھ ساتھ عید کے بعد جب شادیوں کا سیزن ہے اس میں بھی اگر آپ جان سے نظر آنا چاہتے ہیں تو یقینی طور پہ آپ نے حبیب کلیکشن کو ہی چوز کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ 30-50% ان کی تمام ڈریسز پہ آف ہے, تو آپ جائیں جلدی سے جا کے جو ہے وہ شاپنگ کر لیں, کیونکہ مہنگائی کے دور میں اتنا اچھا ڈسکاؤنٹ کوئی بھی آؤٹ لیٹ نہیں دے رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ سلمان فوڈز کی بات کریں گے, بہت اچھے ساسیجز ہیں, اس کے ساتھ ساتھ سیرپس ہیں, تو آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے. کراؤن فوڈ, آپ کا بہت شکریہ, بہت اچھے چاکلیٹ اسپریڈس ہمارے ساتھ جو ہے وہ ہم روزانہ مزے مزے کی جو ہے وہ ہماری شیف تیار کر کے کھلا رہی ہوتی ہے بڑے زبردست طریقے سے, آپ بھی انجوائے کیجیے. اس کے ساتھ ساتھ ایچ کے مارکیٹنگ پوائنٹ جو کہ خاص کر کے آن لائن اپنی تمام تم جو سروسز ہیں وہ پرووائڈ کر رہے ہیں, آپ کا بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں. اسی طریقے سے جھلک ایک ہیئر ٹونک ہے, ایک نیچرل ایسا آئل جو کہ آپ اپنے بالوں پہ لگائیں تو آپ کے بال نورشنگ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ آج بات ہوگی ایک لیلا, خاص کر کے کہ یہ کیا ہے لیلا, لیلا جو ہے بیسیکلی کوکنگ آئل ہے, اور اس کی بات کرنی ضروری ہوا ہے کہ یہ باہر سے امپورٹ ہو کے پاکستان آیا اور بہت ہی پیوریفائڈ ہے, تو اس کے اوپر ہم ساری ہم سے زیادہ اچھی جو بات ہوگی نا وہ شیف کریں گی, لیکن ظاہر اس کے لیے ہم شیف کے پاس ضرور جائیں گے. لیکن لیلا آئل, آپ کا بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور آپ نے خاص کر کے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہمارے کچن سیگمنٹ کے لیے, بہت شکریہ آپ کا. اور اب میرا خیال ہے کہ پہلے مہمانان گرامی سے تعارف کروا دیں. بالکل جی, ایسا ہی ہے, اور میں چاہوں گا کہ آج ہمارے جو خصوصی مہمان آئے, پہلے تو بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے ہمارے لیے ٹائم نکالا ہے. میرے ساتھ جاوید صدیقی صاحب موجود ہیں جو کہ پی ٹی آئی کے رہنما بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں اور ورکر بھی ہیں, بہت سارے کام کریں. اس کے ساتھ ساتھ ہم روزانہ کی بنیاد پہ جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں نا کہ جی ساراز پرفیوم آپ کا بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں, تو آج ہم نے کہا کیوں نہ ہم ان کی ریپرزینٹیٹیو کو, اور ایگزیکٹو ہمارے پاس ان کے جو ہیں وہ ریپرزینٹیٹیو موجود ہیں, آج ان سے بھی
तारुफ कराएंगे। सुभान साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में। सारस परफ्यूम क्या क्या कर रहा है, किस तरीके से ग्रोथ हुई, किस तरीके से हम देख रहे हैं ओमान से ये सारी खुशबू पाकिस्तान आ रही है, तो ये सारी बातें आज जरूर होंगी। इसके साथ साथ अभी थोड़ी देर में हमारी नाथ खां भी आ जाएंगी, तो हम जी बिल्कुल जरूर उसकी जानकारी लेंगे, नाथ की तरफ बढ़ेंगे। लेकिन चूंकि अभी तक नाथ खां ने हमें ज्वाइन नहीं किया और शेफ भी मुझे लगता है काफी मसरूफ है, तो आज मेहमाना ने ग्रामी से पहला सवाल। बिल्कुल जी, क्या बात है, बिल्कुल ऐसा ही होगा। और मैं चाहूंगा बिल्कुल जी, पीटीआई से आपका ताल्लुक रहा है और आप पीटीआई के साथ काम कर रहे हैं, साथ में हम देख रहे हैं कि सोशल वर्क भी आप काफी ज्यादा करते हुए नजर आ रहे हैं। रमजानों में कर रहे हैं या पूरा साल चलता है? नहीं, ये हमारा पूरा साल चलता है माशाल्लाह। और मुख्तलिफ अवकात में हम मेडिकल कैंप लगाते हैं और मतलब जो भी जरूरियात जिंदगी की चीजें होती हैं बहुत सारी और वो देते हैं। आज के वक्त मेडिकल बहुत महंगा हो गया है, तो इससे लोगों को थोड़ा सा सहूलत हो जाती है। फ्री मेडिकल कैंप है, उसमें कोई चार्जेस नहीं है। और आपको अंदाज़ा है कि इस तरह के जो मसाइल हैं। अच्छा, फिर दूसरी बात ये कि जैसे अभी कुछ अर्से पहले आपने देखा था कि कोरोना आया था, तो उसमें लोगों को बहुत सारी परेशानियाँ थी, मुश्किल थी और जॉब्स का मसले बहुत ज़्यादा होते हैं। तो उसमें हम कोशिश करते हैं कि जैसे राशन बैग वगैरह या अभी जैसे रमज़ान चल रहे हैं तो इसमें तो इस तरह की छोटी मोटी एक्टिविटीज़ कोशिश करते हैं कि बस ऊपर वाला जो है वो कबूल करे। अच्छा, अब हम मेरे ख्याल दूसरे मेहमान की तरफ आ जाते हैं। हम जानना चाहेंगे आपका सफ़र, सुभान साहब, सारस परफ्यूम का जो सफ़र है वो कैसे शुरू हुआ और अब कहाँ तक पहुँच गया है? फिर आपका शुक्रिया अदा करेंगे। बहुत शुक्रिया। और इसके बाद ये है कि काफ़ी सालों से हमारा जो ताल्लुक़ है वो परफ्यूम इंडस्ट्री के साथ है। काफ़ी सारे ब्रांड्स के साथ काम करा, ज़िंदगी का जो ज़्यादा हिस्सा है वो गल्फ़ कंट्रीज़ में गुजरा। सारस परफ्यूम जो है वो बेसिकली ओमानी ब्रांड है, इसको हमने सबसे पहले ओमान में लॉन्च करा था। लेकिन उसके बाद जो है ना ऐसा ख्याल आया कि यार पाकिस्तानी है, बेशक उधर पले बड़े रहते हैं, फैमिलीज़ मौजूद हैं, तो बस फिर पाकिस्तान आ गए। और अब कोशिश ये है कि पाकिस्तान को बेस बना के इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान को ओमान बनाना चाहते हैं। हाँ, ओमान तो है नहीं, पाकिस्तान बन सकता है इंशाल्लाह, पाकिस्तान ही रहे, मैं कहूंगा कि जरूरी है। पाकिस्तान जो है खुद ही माशाल्लाह बहुत जबरदस्त मुल्क है और इसकी बुनियाद भी आपको पता है कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह रखी गई है, तो इसको हम पाकिस्तानी बनाए। सही, हाँ, मैं भी ये कहने वाली थी पाकिस्तान ही बन जाए तो सबसे बड़ी बेसिक इस पे रखी गई ना कल में। हम तो आप लोगों का ताल्लुक जो है ना वो खुशबू के साथ जोड़ने के लिए आ गए। खुशबू लाजिम और मलजूम है, ऐसे ही लेकिन ये वो एक अलग। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। आप सफर जो अपना बता रहे थे सर को बीच में, ऐसा हुआ कि ख्वाहिश ये थी कि होता ये था कि ओमान में जब हम खड़े होते थे ना अपनी शॉप्स पे, आउटलेट्स पे, तो सवाल ये उठता था कि पाकिस्तानी ब्रांड जो है ना परफ्यूम में नहीं है इतना, है मौजूद है कुछ हैं। तो बस ये ख्वाहिश हमारी मैनेजमेंट ने एक दिन जो है ना वो मीटिंग करी, क्यार जो हमारे जो ऑनर है उनका ये ख्याल आया क्यार हम पाकिस्तान जाते हैं और जो बेस इस वक्त हमने ओमान मस्कत को बनाया हुआ है, क्यों ना हम पाकिस्तान जाके कराची को बनाएं और फिर वहाँ से जो है ना पूरी दुनिया के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह एक्सपोर्ट शुरू करेंगे। और अल्लाह का शुक्र है कुछ हद तक हम लोगों ने इस पर काम शुरू भी कर दिया और पाकिस्तान के अंदर जो है ना वो खुशबू को इंट्रोड्यूस कराया, जैसे कि बखूर आज से पहले पाकिस्तान के अंदर इतना होता था लेकिन इतना ज़्यादा कॉमनली नहीं था। बिल्कुल ऐसा, तो इसको आगे हमने इंट्रोड्यूस कराया। अतर हैं, परफ्यूम्स हैं, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हम उसको कर सकते हैं। बहुत अच्छी बात है। और सबसे बड़ी बात यह कि लोगों का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया, क्वालिटी के ऊपर हमने बहुत काम करा। लास्ट 5 to 6 months के अंदर हम मोर देन 5,000 पार्सल्स जो है ना वो पूरे पाकिस्तान में डिलीवर कर चुके हैं। और हर वीडियो के आखिर में हमारे ये बात मेंशन होती है कि अगर आपको पसंद नहीं आता तो सारस परफ्यूम की इजी रिटर्न और इजी एक्सचेंज पॉलिसी भी है। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक हमारे पास एक भी रिटर्न पार्सल नहीं आया। ठीक ठीक हो गया। अब मेरा ख्याल है जो हमारे साथ सना खां मौजूद हैं और उनसे हम दरख्वास्त करेंगे कि नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सआदत हासिल करें। रब मुझको बुलाएगा, मैं काबे को देखूंगी, वो दिन भी तो आएगा, मैं काबे को देखूंगी, अल्लाह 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 मेरे अल्लाह।
जब पहली नजर मेरी उस काबे पे जाएगी, जब पहली नजर मेरी उस काबे पे जाएगी, उस काबे पे जाएगी, दिल झूम सजाएगा, दिल झूम सजाएगा, दिल झूम सजाएगा। मैं काबे को देखूंगी, अल्लाह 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 मेरे अल्लाह, अल्लाह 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 मेरे अल्लाह। और रमजान मुबारक में हो सामने काबे के, रमजान मुबारक में हो सामने काबे के, हो सामने तैबा के इफ्तार कराएगा, इफ्तार कराएगा, इफ्तार कराएगा। मैं काबे को देखूंगी, अल्लाह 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 मेरे अल्लाह, अल्लाह अल्लाह अमना खान, आपकी आवाज़ बहुत दिलकश है। अल्लाह ताला आपकी आवाज़ की हिफाजत करे। और हम भाग के जा सकते हैं शेफ के पास? बिल्कुल जी, कोई जवाब मिलेगा की जानिब हमें जाना चाहिए, हम इजाजत लेंगे पहले हम शेफ की तरफ जाएं। क्या बात है भाई, शेफ आज किचन में क्या बनाने के लिए जाएंगे? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई, आज हम क्या बनाने जा रहे हैं? जैसे हमने कल बताया था कि तवा चिकन बनाएंगे, लच्छे वाली चिकन जो कहते हैं, और हमने बोला था क्रॉन फूड से हम चॉकलेट शेक बनाएंगे उनके चॉकलेट स्प्रेड से, सही। तो हम ये दोनों चीजें आज बनाएंगे। इंग्रेडिएंट्स मैं आपको बताती हूँ, और आज आपको पता है एक नया ऑयल आया है जी, उससे हम बनाएंगे। क्या बात है, ठीक है। और हम जो है इंग्रेडिएंट्स पहले बता देते हैं, ठीक है। ये हमने चिकन, आसल में हर किसी के घर में पहली बात तवा नहीं होता ना, कटाकट के लिए होता है, तो हम लच्छे कैसे करें? हर नॉर्मल घरों में कहाँ होता है, नॉर्मल रोटी बनाने वाला ही तवा होता है, बड़ा तवा नहीं होता। तो उसके लिए मैंने क्या किया, चिकन मैंने सिर्फ जरा सा नमक डाल के उसे मैंने बॉईल किया, हाफ डन किया, फुल डन नहीं किया, हाफ डन करके मैंने इसको हाथ से थ्रेड कर लिया, ये देखो जबरदस्त, ठीक है, हाथ से थ्रेड करके लाई हूँ। फिर उसके बाद चॉप दो टमाटर है बड़े चाहिए, एक बड़ी प्याज है, ठीक है, और एक कप दही है जिसमें मैंने हरी मिर्चें पीसी हैं थोड़ी सी फ्लेवर के लिए, और जो है क्या नाम है लहसुन अदरक का पेस्ट है, और हरी मिर्चें अदरक और बाकी मसाले नमक लाल मिर्च, ठीक है। अब हम डालने लगे हैं इसमें, आपको पता है लैला ऑयल, ये तो पता होगा, लैला बाहर से आया है, ठीक है, क्या बात है, लैला बाहर से आया है, लैला तो बाहर से आती है, बाहर से आया है, लैला बाहर से ही आती है, और ये लैला भी बाहर से ही। अच्छा शायद ये जाहिरी आप अब यूज कर रही हैं, और जाहिरी पहली बार मुझे लगता है कि आप इस्तेमाल कर रही हैं, तो क्या कितनी ये जाहिरी है, यहाँ पे भी बहुत सारे ऑयल्स हैं, अब ये ऑयल इस्तेमाल कर रही हैं, क्या इसमें कितना फर्क नजर आ रहा है? देखिए हम सबका वैसे पाकिस्तानियों का मानना तो यही है कि बाहर की चीज अच्छी होती है, लेकिन ऐसा नहीं है, हमारे पाकिस्तानी ब्रांड्स बहुत अच्छे हैं और उन्हें सपोर्ट करना चाहिए, लेकिन ये भी एक पाकिस्तानी ब्रांड है, लेकिन ये इम्पोर्ट बाहर से हो रहा है, जबरदस्त, ठीक है। इसको हम आज ट्राई कर रहे हैं, और इंशाल्लाह मुझे इतनी उम्मीद है, मैंने घर पे तो बनाया है, क्या बात, बहुत है? अच्छा बना है, और इसलिए मैं यहाँ ले आई, मैंने कहा चलो बनाते हैं इससे, ठीक है। मैंने ऑयल डाला है, लैला ऑयल डाला है, पूरी बात बोल दी, लैला ऑयल, ठीक है। अब मैं इसमें चॉप प्याज डाल रही हूँ, ठीक है, चॉप मैंने प्याज डाल दी, घर से ही मैं चॉप करके लाए थे ताकि ईजी रहे, जल्दी जल्दी हो जाए। इसका सिर्फ कलर चेंज होगा, तो हम इसमें डाल देंगे टमाटर, लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के उसे भूनेंगे, जब जल्द भून जाएगा, क्योंकि चिकन तो हाफ डन हम करके लाए हैं, तो इतनी टेंशन की बात नहीं है, जल्दी बन जाएगा फटाफट। इतनी देर हम बनाते हैं चॉकलेट शेक, वो मेरा है ना शेफ,
चार मैं ओरियो शेक डाल रही क्योंकि मैं आइसक्रीम डालना पसंद नहीं करती, ठीक है, मैं ओरियो शेक डाल रही हूँ, ठीक है। इसमें मैंने डाल दी चीनी हसबे जायका, और थोड़ी मैं कम ही डालूंगी क्योंकि मैंने ओरियो बिस्किट डाले, अब मैं चॉकलेट स्प्रेड डालूंगी तो इसलिए थोड़ी कम ही डालूंगी। अब देखिए मैं इसमें डालने लगी हूँ क्राउन फ्रूट का चॉकलेट स्प्रेड, ये देखें कितने मजे से जाएगा और ये कितना मजे का लगेगा। अरसला बताओ। हाँ, मुझे तो पहले दो शेक नहीं भूलते, बड़े मजे मजे के मैं शेक पी चुकी हूँ, और मैंने इसीलिए कल जैसे ही आपने अनाउंस किया था शेक है तो मैंने कहा था शेक मेरा, बाकी लच्छा चिकन जिसको भी आप अच्छा, ये इनकी चॉकलेट की एक बात बहुत अच्छी है कि खाओ कभी भी मुंह चिकना नहीं होता। ये तो हम तो रोज ही खा रहे हैं। यहाँ पे हमारे यहाँ एक बंदा है जो जिसको छोड़ा हुआ है डब्बे के पीछे, आते ही डब्बे में चॉकलेट निकाल के खा। क्या बात। अच्छा वैसे हर घर में भी इस तरह शरारती एक बच्चा होता है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, चॉकलेट छुपानी पड़ती है जिससे। आप भी छुपा के जाया करें शेफ। अब तो सोच रही हूँ इसमें ताला लगाऊं। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, ताकि वो बच्चा मेरे कैबिनेट में दे दीजिएगा, आज मैं उसमें रख के जाऊंगी, फिक्र ना करें। बिल्कुल। अच्छा मैं इसमें अब डालने लगी हूँ, ठीक है, लहसुन अदरक का पेस्ट और टमाटर ताकि सब गल जाए, ठीक है। अब मैं इसमें मसाले भी हाथों हाथ डालूँ, ठीक है, ताकि इजी रहे सब, क्योंकि लाल मिर्च का जो होता है थोड़ा वो होता है कि गलने में कच्चा पन्ना है, हलक में ना लगे, धसक लग जाती है कच्चे पन से। मैं इसमें 1.5 चम्मच डाल रही हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं इसमें 1 चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च भी डालूंगी, ठीक है, और थोड़ी सी मैं इसमें 1/2 टीस्पून के करीब काली मिर्च भी डालूंगी पिसी हुई। तीनों इसमें स्पाइसेस डाल रही हैं। बिल्कुल। अच्छा, तेज तो नहीं हो जाएगी मिर्च है? क्यों तेज होगी? आपने पिसी हुई लाल मिर्च भी डाली है, कुटी हुई लाल मिर्च भी डाली और ब्लैक पेपर डाली है ना। अच्छा। क्योंकि चिकन जो है वो 1/2 kg है। सही, ठीक। तो बस ये गलेगा तो इसके अंदर मैं ये जो मैं थ्रेड करके चिकन लाई हूँ वो, और दही जिसमें मैंने थोड़ी सी ग्रीन चिली पीसी है वो डाल दूंगी, ठीक है। इसमें टमाटर और दही दोनों चीजें जा रही हैं। बिल्कुल, क्योंकि देखिए जब टमाटर महंगे हो कुछ चीजें होती हैं, टमाटर तो मैं कलर की वजह से डाल दी क्योंकि चिकन वाइट है। अच्छा। प्याज वाइट है, लहसुन अदरक वाइट है, तो थोड़ा कलर भी होना चाहिए, रेड रेड सी होनी चाहिए, तो इसलिए मैंने टमाटर डाले। जबरदस्त, ठीक है, क्योंकि मैंने हल्दी इसलिए डाली पीली हो जाएगी। सही सही सही। चले शेफ आप बिल्कुल कंटिन्यू रखें और हम आगे बढ़ेंगे, और मेरे ख्याल से हम भी ब्रेक पे जाना चाहिए। बिल्कुल, हमें ब्रेक के इशारे हो रहे हैं, यहाँ वक्त हो चुका है एक ब्रेक का, और जल्दी से जा रहे हैं एक ब्रेक पे, वापस आ रहे हैं, हमारे साथ बने रहिएगा। और जाहिर है जब रमजान की बात आ रही है तो यहाँ पे बयान लेना भी जरूरी है। मेरे साथ मुफ्ती उस्मान गनी साहब मौजूद है जो कि जामिया दारुल उलूम फतेहिया कराची से जिनका ताल्लुक है, बहुत ही मोहतबर शख्सियत है। मैं चाहूंगा कि आज बयान जो है बिद्दत के हवाले से हम चाहेंगे कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में मुफ्ती साहब इस बयान को जरा आसान अल्फाजों में बता दीजिएगा। आपके मौजू के आइन मुताबिक सबसे पहले तो मल फ़र्क़ बैन सुन्नत वल बिदअ, व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन सुन्नत एंड बिदअत। सुन्नत नाम है हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत हुजूर की पसंद के मुताबिक, बिदअत नाम है हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत अपनी तजवीज़ और अपनी राय के मुताबिक। लिहाजा सुन्नत और दीन नाम है इत्तिबा का, इसकी मिसाल मैं आपको ये दे दूँ, और बिदअत नाम है मुखालफत का, इख्तिलाफ का। इसकी मिसाल यह है कि मगरिब की फ़र्ज़ रकातें हैं 3, अगर कोई शख्स ये कहे नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक कि मुझे इसके अंदर कमी महसूस हो रही है लिहाजा मैं 4 रकात पढ़ूंगा, तो मुख्तार भाई न सिर्फ ये कि उसकी 1 रकात ख़राब होगी, ये 1 रकात बकिया 3 रकातों को भी तबाह कर देगी। सवाल यह है कि ऐसा क्यों? वो इसलिए कि ये जो 1 रकात बढ़ाई है ये अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात और तरीके के मुताबिक नहीं है, और यही फ़र्क सुन्नत और बिदअत के दरमियान में है। मुख्तार भाई, एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था कि रात को निकला करते थे सहाबा कराम को देखने के लिए। एक मरतबा निकले और देखा कि हज़रत बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तहज्जुद की नमाज़ पढ़ रहे हैं और बड़ी आहिस्ता और धीमी आवाज़ में तिलावत फरमा रहे हैं। थोड़ा सा आगे गए, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखा, वो बुलंद आवाज़ से तिलावत फरमा रहे हैं। जब सुबह दरबार रिसालत में हज़रत शेखैन रहमतुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा की आमद हुई तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सवाल किया, अबू बकर इतनी धीमी आवाज़ में तिलावत क्यों कर रहे थे?
उन्होंने फरमाया अस्मअतु मन नाजैत, कि मैं उससे मुनाजात कर रहा था जो सुनने वाला है और उसने सुन लिया है, जिस जात से मुनाजात कर रहा था उसने सुन लिया है। हजरत उमर से पूछा तुम इतना बुलंद क्यों पढ़ रहे थे, उन्होंने फरमाया उकिदुल वस्नान व अत्रिदिश शैतान, कि मैं सोए हुए लोगों को जगा रहा था और शैतान को भगा रहा था। लिहाजा ऐसी सूरत में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को खिताब फरमाया और फरमाया इरफा कलीलन, थोड़ा सा बुलंद पढ़ा करो। और हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु को खिताब फरमाया इख्फिज़ कलीलन, तुम थोड़ा सा आहिस्ता पढ़ा करो। दोनों को एतदाल का हुक्म दिया। मुजद्दिद अल-फ़िसानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि यहाँ पर दोनों के काम ठीक थे, लेकिन आप अलैहिस्सलाम ने जो पैगाम देना था वो ये था कि पहले तुम अपनी तजवीज़ और अपनी राय और अपनी पसंद के मुताबिक अमल कर रहे थे, उसमें इतना नूर और बरकत नहीं थी, अब रसूलुल्लाह की तजवीज़ और सुन्नत के मुताबिक अमल करो, उसके अंदर नूर भी होगा और बरकत भी होगी। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम ने उनको अल्लाह और उसके रसूल के तरीकों पर लाना था। लिहाजा बिदअत और सुन्नत के दरमियान में यही फ़र्क है कि सुन्नत रसूलुल्लाह के तरीके का कहते हैं, बिदअत अपने तरीकों को कहते हैं। मैं आखिरी बात इरशाद फरमाना चाह रहा हूँ मुख्तार भाई जी, हमारे सुबहान भाई बैठे हुए हैं, उम्मान से ताल्लुक है, उम्मान में उम्मानी सिक्का चलता है, उम्मानी रुपया चलता है, सऊदीया के अंदर सऊदी रियाल चलता है, पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के नाम का उसका रियाल और उसका पैसा चलता है। जब ये सिक्का और हर मुल्क के अंदर जो है ना पैसे देंगे, उस मुल्क के पैसे देंगे, उस मुल्क का सिक्का देंगे, तभी चीज़ मिल सकती है, तभी बास्केट ऑफ द गुड्स मिल सकता है, अगर किसी और मुल्क का दें तो नहीं मिलेगा। इसी तरीके से मैदान हशर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सुन्नत के नाम का सिक्का चलेगा। अगर कोई शख्स ये चाहता है कि वो उसने बख्शिश करवानी है, अगर कोई शख्स जन्नत का तलबगार है, वो जन्नत में जाना चाहता है, उसे नाम मोहम्मद का सिक्का और सुन्नत की मोहर लगानी पड़ेगी। चुनाचे ऐसे मौके पर शायर मशरक फरमाते हैं ना कि नक्शे कदम नबी के हैं जन्नत। हमारी मुफ्ती साहब की सदकी और एक होता है इज्तिमाई, तो पर्सनली आप जब करते हैं तो उसमें थोड़ा सा स्कोप कम होता है आपका, जाहिर सी बात है जितने आपके वसाइल हैं उसी में रह के आप काम कर सकते हैं, लेकिन जब आप कोई इज्तिमाई यानी आप ये समझ लें कि हुकूमत एक हुकूमत वक्त होता है, जाहिर सी बात है हुकूमत का काम ही लोगों को बुनियादी ज़रूरियात उनको फराहम करना, और आप जैसा अभी आपने कहा कि पाकिस्तान का हवाला दिया, तो देखें सिर्फ पाकिस्तान नहीं दुनिया में 200 ममालिक हैं, आप उनका जायज़ा लें तो वहाँ पे आप देखें कि जैसे आप अपने इस्लामी ममालिक का ले लें तो वहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं जो फ्री हैं और लोगों को उनको फैज़याब हो रहे हैं उससे, और उन जब आप ज़हनी तौर पे फ्रेश होते हैं, अब जैसे आप रमज़ान चल रहे हैं, आप देखें रमज़ान का मुबारक महीना चल रहा है, तो इसमें जब आपका जहन फ्रेश होता है तो आपकी इबादत में बड़ा खुशी और खुजू आ जाता है। बिल्कुल ऐसे आप नमाज पढ़ें, रोज़ा रखें, तरावी या और दीगर जो इबादत हैं, बिल्कुल, लेकिन अगर आपका जहन फ्रेश नहीं हो तो आपको जहन में मुख्तलिफ ख्याल आते हैं, तो इसलिए ये कहा जाता है कि हुकूमत जो है वो लोगों को बुनियादी ज़रूरियात उनको फराहम करे ताकि वो जहनी तौर पर फ्रेश लें। अगर आप दुनिया की मिसाल लें और अगर जैसे जापान सिविलाइज कंट्रीज नंबर वन है, वहाँ लोगों का चेहरा देखें तो, और वहाँ पे आप क्राइम का रेशो देखें कि तकरीबन ज़ीरो है इस वक्त मेरा ख्याल, और सिविलाइज कंट्रीज़ में नंबर वन है, तो ये सब चीज़ें होती हैं। और अगर वही हुकूमतें लोगों के लिए ये समझ लें कि आसानियाँ ना फराहम करें तो जो हाल आज आप देख रही हैं पाकिस्तान का, ठीक, तो इस तरह का होता है। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि इज्तिमाई तौर पे भी और हुकूमती लेवल पे इस तरह की चीज़ें हों जिससे लोगों को फ़ायदा पहुँचे, और फिर वो अपनी जो दूसरी मसरूफियात होती है। अच्छा, फिर दूसरी बात ये है कि अगर हम अपना आज देखते हैं, आज माशाल्लाह मुफ्ती साहब तो हमारा जो मदारिस हैं और जो दर्सगाहें हैं मजहबी, उनमें दीन और दुनिया दोनों की तालीम दी जा रही है माशाल्लाह, और यही वजह कि आप देखें इंटरनेशनल लेवल पे हमारे जय्यद उलमा इकराम अपना मैसेज पहुंचा रहे हैं। बिल्कुल, तो दुनिया भी लाजिम है, जाहिर है आप दुनिया में आए तो आपको जैसे हुकूकुल्लाह है और हुकूकुल इबाद हैं, तो हुकूकुल इबाद जो है वो दुनियावी तौर पर देखें भाई बहन दोस्त और जो दीगर आपके मोहल्लेदार उनके जो हुकूक हैं वो भी लाजमी है। ठीक, तो अगर ये सब पूरे हो जाए तो इंशाल्लाह ताला
हमारी जिंदगी आसान हो जाएगी। जावेद भाई हमें ये भी बताइएगा खास करके कि सियासी बसीरत ज़ाहिर है आपके पास ज़्यादा है, ज़ाहिर आप सियासत में अपना एक नाम अपना लोहा मनवा चुके, वहाँ पे ज़ाहिर अभी जिस तरीके से हम बात कर रहे हैं रूल्स एंड रेगुलेशन की, तो क्या पाकिस्तान में रूल्स और रेगुलेशन का फुकदान नज़र आता है? देखिए इसका मैं पहले भी अपने क्योंकि ये तो खैर कि हमारी जो सियासी डिबेट्स वगैरह होती हैं मुख्तलिफ पार्टियों से, तो हमारे एक आइन है और हमारा सबसे पहला हमारा नाम क्या है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, और इसकी बुनियाद जो थी पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। लेकिन अफसोस की बात है कि हमारी जो बहुत सारी हुकूमतें थी वो उस पर अमल नहीं कर सकी, मतलब आपने आइन भी बना लिया, नाम भी रख लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन क्योंकि वो कहते ना इन्ना माला मालो बिन्यात, अमल का दारोमदार नियतों पर होता है, अगर मैं दिखावे का कोई काम कर रहा हूँ तो उसमें वो चीज़ नहीं आएगी, और लेकिन अगर वो मैं दिल से कर रहा हूँ तो उसमें बहुत सारी चीज़ें आप महसूस करेंगे और आप लोग करीब आएंगे एक दूसरे के, अपनाइत होगी। अब हमारा आइन भी बन गया और हमारे जो अदालतें हैं इस्लामी वो भी बन गई, सब बन गई, लेकिन देखें वहाँ पर क्योंकि वही इन्ना माला मालो बिन्यात कि नियत नहीं थी डिलीवरी की, तो आज आप देखें कि वहाँ लोग किस तरीके से जाते हैं और छोटे छोटे केसेस में महीनों सालों लग जाते हैं। ठीक बिल्कुल ठीक। अब मैं आपको इसकी एक छोटी सी मिसाल दूं कि एक पार्टी ने सूद के ऊपर शरिया कोर्ट में दरख्वास्त दी और सूद ये तो मतलब खुली किताब की तरह कि सूद हराम है, लेकिन कोर्ट से 20 साल के बाद उसका फैसला आया। ठीक। तो ये सब चीज़ें हैं कि जो हमें पीछे की तरफ ले जाए, और हमारी आने वाली नस्लें जो हैं जब वो ये फैसले देखती हैं तो उनके ऊपर क्या असरात होते हैं। ठीक। फिर जाहिर सी बात है बुनियाद, अच्छा फिर हमारे स्कूल का निज़ाम देख लें, तालीमी निज़ाम देख लें, तो ये सब चीज़ें इंशाल्लाह अगर बुनियाद सही हो जाए तो आगे जो नई जनरेशन आएगी तो वो मुल्क को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान बनाएगी। अच्छा सुमान साहब आपकी तरफ हम आ जाते हैं, खुशबू ओमान से पाकिस्तान आप लेकर, रिस्पॉन्स कैसा मिल रहा है आपको, लोग पसंद कर रहे हैं? लोग बहुत ज्यादा इस वक्त जो है ना वो आपको लगता है डिसीजन सही लिया आपने? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह में और बरकत दे आपके काम। हाँ आमीन अल्हम्दुलिल्लाह। लोगों को इस वक्त जो है ना वो पाकिस्तान के अंदर लोग फ्रेग्रेंस में परफ्यूम की कीमत अदा करने के लिए तैयार है। अक्सर करके ऐसा होता है कि लोग ये कहते हैं कि यार कारोबार नया है, कारोबार शुरू करें और कम कॉस्ट हो, कीमत उसकी कम हो। जब हम कीमत कम करने के ऊपर जाते हैं ना तो क्वालिटी जो है ना वो ख़राब हो जाती है। सही। हमने अल्हम्दुलिल्लाह दोनों चीज़ों के ऊपर जो है ना वो काम करा, प्राइसिंग भी इस वक्त हमने बहुत अपनी मुनासिब रखी हुई है और क्वालिटी के अंदर जो है ना हम लोग बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। कुछ हमारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो बिल्कुल नो लॉस नो प्रॉफिट के ऊपर हैं, लेकिन हमारी ख्वाहिश ये होती है कि यार अगर कोई क्लाइंट या कोई कस्टमर हमारे पास आ रहा है ना जो वो पे कर रहा है उससे बढ़कर हम उसको चीज़ दे सकें। बहुत पहले हमने एक बात सुनी थी कि ये जो हमारे शान मसाले वाले हैं इनके जो बड़े हैं इनसे मैंने एक बात सुनी थी, वो कहने लगे कि कल क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला मुझसे सवाल करेंगे ना, मिसाल के तौर पर गालबन 250 रुपये का डब्बा है शान का, जब वो कल मुझसे सवाल करेंगे कि बताओ भाई मेरे बंदे तुम्हारे पास 250 रुपये लेके आए थे और उस 250 रुपए के इवज में क्या तुम लोगों ने उनको चीज प्रोवाइड करी या नहीं करी, तो वो असल चीज है। तो हमारे जो शुरू से जहनों में जो बड़ों की तरफ से जो बात बिठाई गई ना उस पॉइंट को बिठाया गया कि जैसे हमारा एक मशहूर प्रोडक्ट है मुखल्लद अल अमीरी वाइल्ड ड्रीम कैलिबर अरेबियन ड्यून्स, अगर कोई कस्टमर हमें उसके पैसे दे रहा है तो हमारे जहन में ये होता है कि यार इसको वो चीज मिलनी चाहिए और अल्हम्दुलिल्लाह मिलती है। छोटी सी मिसाल है परफ्यूम में, आपने भी माशाल्लाह से परफ्यूम यूज़ किए होंगे और कर रहे होंगे, बल्कि अब तो खुशबू बड़ी ज़बरदस्त आ रही है ऐसा लग रहा है कि सारा इस परफ्यूम का परफ्यूम है। बिल्कुल जी ऐसे तो उसमें यह है हमारा कि पंप परफ्यूम के जो मेन चीज़ होती है ना खुशबू बात की बात है, लास्टिंग बात की बात है, असल चीज़ है पैकेजिंग। हमारी जो पैकेजिंग है ना अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत जबरदस्त। हाँ, और हम प्रीमियम आज लुक के अंदर है। जी बिल्कुल, बॉक्सेस के हवाले से भी हमें जरूर बताइए। हाँ, और परफ्यूम का जो मेन चीज है ना वो उसका पंप है ऑप्टिमाइजर। हमारे अल्हम्दुलिल्लाह सारास परफ्यूम के पंप की लाइफ टाइम गारंटी है कि आपकी बॉटल खत्म हो जाएगी लेकिन उसका पंप जो है ना वो कभी खराब नहीं होगा, नहीं तो आप घिसते रहते हैं। उसके बाद ही फिर खुशबू का पता लगता है ना। अच्छा, आपने लाखों की खुशबू डाल दी पंप के अंदर, पैसे बचा लिए, तो ये नहीं होता अल्हम्दुलिल्लाह। जी फरमाए, आप क्या कह रहे हैं? अच्छा, अब एक और चीज़ है हम देखते हैं, बड़ा अच्छा एक कॉल है, कहते हैं कि शख्सियत जो है वो खुशबू की मोहताज होती है। Yes, आप इसको किस तरह देखते हैं?
जी बिल्कुल, खुशबू की बहुत हकीकत है। खुशबू इंसान का जो है ना बहुत गहरा ताल्लुक जो है ना वो खुशबू के साथ है। मुफ्ती साहब शायद तस्दीक करिएगा कि गलत मैं कह रहा हूँ, लोग कहते हैं कि मौसिकी रूह की गिजा है, ऐसा नहीं है। रूह की जो गिजा है ना, एक तो कुरान पाक की तिलावत है और दूसरा खुशबू है। क्या बात है, तो इसलिए हम अच्छे अच्छे ईद, रमज़ान का टाइम है, अभी ईद आएगी, उसके आगे और वक्तन फवक्तन जो है ना वो ओकेजन आते रहते हैं, उसमें हम अच्छे कपड़े तो ले लेते हैं, अच्छे जूते भी ले लेते हैं, अच्छे हेयर ड्रेसर के पास जाके या अच्छे सलोन में जाके तैयार भी हो जाते हैं, लेकिन हमारे अंदर कभी ये ख्याल नहीं आता कि यार मैंने फ्रेग्रेंस अच्छी रखी हुई या नहीं रखी हुई। जरूरी नहीं है कि आप साराज परफ्यूम से लें, हम ये कहते हैं कि अपना ताल्लुक जो है ना खुशबू के साथ जोड़े, ताकि आपको मजा आए जिंदगी का। जबरदस्त खुशबू जो है ना वो एक बहुत जबरदस्त चीज है, और बड़े हमने जो है ना वो लोगों से सुना कि खुशबू अच्छी इस्तेमाल करने से जो है ना इंसान का दिमाग भी तेज होता है, मूड अच्छा रहता है, मूड बड़ा जबरदस्त। आप हम के अंदर है, आपको कोई जबरदस्ती खुशबू आ जाए, आप एकदम फ्रेश हो जाएंगे, आपका एकदम मूड अच्छा। ये तो आप सुबह उठे एक जबरदस्त सा मैस्कुलिन टाइप परफ्यूम लगाएं, जिस जो एक्वेटिक टाइप हो आप उसको यूज करें, आपका दिन बड़ा जबरदस्त गुजरेगा। सही सही। अच्छा ये जो है ना दो किस्म के बॉक्सेस हमें नजर आ रहे हैं, एक गोल्डन है एक ब्लैक है, क्या डिफरेंस? मैं बिल्कुल आपको ये दिखाता हूँ। अच्छा इसमें हमने जो है ना इसका बहुत खूबसूरत सा गोल्डन कलर का इसकी जैकेट है, और ये मतलब ऐसा है कि ये खवातीन के लिए जो गोल्डन है। जी बिल्कुल, बिल्कुल। अरे मैंने तो तुक्का मारा था। अच्छा इस बॉक्स की खास बात ये है कि आप अगर किसी कपल को दे रहे हैं, किसी घर में गिफ्ट दे रहे हैं, तो ऐसा नहीं होगा कि घर वाले जो है ना वो भाई ये कह रहा है कि यार ये मेरा है, बहन कह रही है कि नहीं मेरा है। इसमें हमने दोनों का ख्याल रखा हुआ है, मेल फीमेल का। वाओ, इसमें ये एक मेस्टिक उमूर है जो पिंक कलर की बॉटल में आपको नजर आ रहा होगा, इसके साथ एक परफ्यूम है, एक अतर है, एक बखूर है, तो सारी चीजों को जो है ना वो हमने इसके अंदर समेटा हुआ है, तो बहुत मतलब प्रीमियम लग्जरी फील, बिल्कुल अंदाजा हो रहा है पैकेजिंग देख के। अच्छा इसमें बखूर आपने एक नाम लिया है, ये क्या चीज है? बखूर जो है ना पूरी दुनिया के अंदर ये बात मशहूर है कि अरब लड़का या लड़की जिस गली से जिस जगह से गुजरता है ना उस जगह को महका देता है। हमारा ये ख्याल होता है कि इसने जो है ना परफ्यूम बहुत ज्यादा क्वांटिटी के अंदर लगाया है, नहीं ऐसा नहीं है, वो कोयले के ऊपर बखूर को डाल के जो है ना उसकी धुनी लेता है, अपने कपड़ों में लेता है, अपने जो है वो घरों में करता है, घरों में तो बड़ा अच्छा, बिल्कुल एग्जैक्टली एग्जैक्टली। और अरब के अंदर जो नेगेटिविटी खत्म हो जाती है, नहीं खुशबू मतलब तो अब हमारे यहाँ, पहले तो अरब में था लेकिन पाकिस्तान में भी अब शुरू हुआ, अभी रिसेंटली हमने कुछ एग्जीबिशंस करी एक्सपो सेंटर कराची में जिसमें हमने बखूर को बहुत ज्यादा प्रमोट किया और लोगों ने बहुत ज्यादा पसंद किया। और मैं अगर आपको थोड़ा सा इसमें अगर दिखा सकूं तो ये जो हमारा जो बखूर है ना, इस एक बखूर को तैयार करने में 40 से 45 दिन लगते हैं। खाली इसके अंदर जो है ना वो ऑयल नहीं होता, इसमें ये जो है वो ऊद की लकड़ी होती है और जिसके ऊपर जो है ना वो अंबर की, मस्क की, रोज की, ऊद की जो है ना वो कोटिंग की जाती है। क्या बात। और इसको बहुत दिनों तक जो है ना वो ऑयल के अंदर डाल के रखा जाता है कि अच्छी तरह जो है ना वो उसकी हो जाए। मिसाल के तौर पे जबरदस्त, आप किसी बारबेक्यू शॉप के पास खड़े हुए, आपने बारबेक्यू ट्राई नहीं भी किया, लेकिन जब मुख्तार पे आप घर आएंगे तो घर वाले ये समझेंगे कि आप कुछ खा के आए, क्योंकि कोयला है ना, कोयले की जो महक होती है उसके ऊपर वो इंसान के कपड़ों में रच बस जाती है। जब आप खुशबू को रच बसाएंगे अपने कपड़ों के अंदर तो फिर आपको सोचे ना आपका मोराल कहाँ पर होगा, जिस जगह से आप गुजरेंगे जगह महक जाएगी। ये तो बड़ी जबरदस्त बातें हमें समझ में आ रही हैं, और बखूर की बात के अलावा भी जो है वो परफ्यूम, और इसके साथ अभी हम बात ये भी करेंगे अल्कोहलिक और नॉन अल्कोहलिक परफ्यूम्स भी होते हैं, इसकी क्या सिलसिले हैं, लेकिन इससे पहले हम जाएंगे ब्रेक की तरफ। बिल्कुल, छोटी सी ब्रेक का जल्दी से जाने, ब्रेक पे वापस आ रहे, हमारे साथ बंदे रहिएगा। जमी मेली नहीं होती, जमन मेला नहीं होता, मुहम्मद के गुलामों का कफन जज्बा है, सुनो
ये जिस मन में समा जाए, ये जिस मन में समा जाए, वो मन मेला بہت خوبصورت کلام اور بہت ہی خوبصورت آواز اور یہ سلسلہ اس طریقے سے جاری رہے گا اور ہم آگے بڑھیں گے اور اب میرے خیال سے اب ہمیں بڑھنا چاہیے شیف کی جانب کیونکہ اب خوشبو جو ہے نا وہ یہاں تک آ چکی ہے خوشبو کی بات ہو رہی تھی اور اب کچن کی خوشبو جو ہے نا وہ یہاں تک مہک رہی ہے تو اب شیف کی جانب بڑھنا چاہیے شیف کہاں تک پہنچی ہے ریسیپی اچھا چکن مجھے لگتا ہے اچھا چکن تقریباً بن چکا ہے میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے ہم نے پیاز نرم کری جب کلر چینج ہو گیا پیاز کا تو ہم نے اس میں لہسن ادرک کا پیسٹ ٹماٹر ڈال دیے اور نمک لال مرچ کٹی ہوئی مرچ اور کالی مرچ پیسی ہوئی وہ ڈالا لیکن سب کچھ لمٹ میں ڈالا کہ ہاف ہاف ٹی اسپون ڈالا ٹھیک ہے اب اور پھر اس کے بعد میں نے جب مسالہ اچھی طرح گل گیا اس کا پھر میں نے اس میں ڈالا لچھا چکن پورا جب اچھی طرح بھن گیا ٹھیک ہے جب اچھی طرح بھن گیا تو میں نے اس میں ڈالا اب میں اس میں ڈال رہی ہوں کستوری میتھی خوشبو کے لیے تھوڑا سا ادرک کیونکہ ادرک کی بہت اچھی خوشبو لگتی ہے اور ہری مرچیں اور میں نے اسے اچھی طرح بھون لیا اور اب آپ کچھ آ بھی رہی ہوگی خوشبو بہت اچھی ہو گئی ہوگی بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے اس وقت بالکل میں سوچ رہی ہوں میں نے کیوں منع کر دیا تھا میں لچھا چکن دکھاؤں گی میں اپنے الفاظ واپس تمہارے حصے کا میں نہیں میں کھاؤں گی میں شیک پیوں گی اور میں لچھا چکن بھی کھاؤں گی خوشبو کے بعد مجھے اندازہ یہیں پر ہی ہوگی اس کا مطلب ہے سلاد بالکل بالکل روز یہاں ہوتی ہے ہمیشہ یہی ہوتی ہے لیکن دیکھو ہم نے جو وعدہ کیا تھا وہ ہم نے پورا بھی کیا کہ ہم بنائیں گے اور ہم نے اس طرح بنایا جیسے عام کچنس میں وہ نہیں ہوتا توا اور ہم کیسے بنائے لیڈیز سب کہتی ہیں یار توا ہونا چاہیے کیونکہ لچھے تو کٹا کٹ سے ہی بنیں گے اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ بوائل کریں لیکن یخنی ویسٹ نہ کریں یخنی میں نے پوری اس میں ڈالی بہترین تاکہ فلیور آ جائے اچھی طرح چکن کا اور یہ دیکھیں اب ریڈی ہے اور خوشبو آ رہی ہے اور شیک بھی ریڈی ہے نا شیک تو ریڈی ہے میں ابھی بھی گئی مطلب ریگولر بیسس پہ ہمیں روزانہ کی بڑی اچھی مزے مزے کی چیزیں بن رہی بالکل ٹھیک ہے آپ ڈش آؤٹ کریں آپ کے پاس آتے ہیں اور اس وقت بالکل جی اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں گے الطاہر کلینک کے حوالے سے اور ظاہری ہے اسکن کیئر اور اس کے ساتھ ساتھ ہیئر ٹرانسپلانٹ سینٹر جو کہ آپ کو ہر طرح کی اسکن سے ریلیٹڈ کوئی بھی اگر آپ کو بیماری بھی ہے یا کوئی دائمی کوئی بھی کسی قسم کا مرض ہے یا اگر آپ کو کوئی ایکنی ہے یا کوئی رنگت کا کوئی مسئلہ ہے تو بھی آپ جو ہے وہ الطاہر کلینک سے رجوع کر سکتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ اگر بالوں کا کوئی بھی پرابلم ہے گنج بن کا شکار ہیں یا کوئی کسی کے بال جو ہے ہیئر فال جو ہے وہ زیادہ ہو رہا ہے یا کسی قسم کی پی آر پی آپ نے کروانی لیکن اب عید پہ اسپیشل ڈسکاؤنٹ کے ساتھ ہائیڈرا فیشلز آ گئے ہیں تو کوشش یہ کرنی ہے آپ نے ضرور ان کی جو ڈیلز ہیں ان سے فائدہ اٹھانا ہے آپ نے ضرور وزٹ کرنا ہے دو برانچز ہیں ان کی ایک برانچ ان کی جو ہے وہ موجود ہے ڈی ایچ اے میں اور دوسری برانچ ان کی موجود ہے گلشن اقبال میں تو ضرور وزٹ کیجیے گا الطاہر کلینک ہے ایک ایسا کلینک ہے جو ایک چھت کے نیچے ساری چیزیں آپ لوگوں کو پرووائڈ کر رہا ہے بالکل اور جب بات ہو رہی ہے الطاہر کلینکس کی جب آپ اسکن کو اچھا کر رہے ہیں آپ بالوں کو اچھا کر رہے ہیں تو ڈریس بھی اچھا چاہیے ہی ہوگا ہم ایک دفعہ پھر سے بات کر لیتے ہیں سبلائم کی سبلائم ٹرینڈز آفیشیل ان کا انسٹاگرام ہینڈل زبردست آؤٹ کلاس کلیکشن آپ کو یہاں پر ملے گی اپنی عید کو اور زیادہ اچھا سا منانے کے لیے انجوائے کرنے کے لیے ضرور ان کی کلیکشن دیکھیے اس وقت عید کلیکشن جو ہے وہ بھی تقریباً آ چکی ہے چلیے کیا بات ہے اور اس کے ساتھ کیونکہ وقت بہت کم ہے ہمارے پاس لیکن ظاہر ہے کہ کوشش پوری ہوتی ہے کہ ساری چیزیں شامل کی جائیں ہمارے ساتھ موجود ہیں جاوید صاحب جاوید صاحب ظاہر ہے کہ آخری لمحات ہیں اب ایسا کہتے ہیں نا کہ گفتگو کرتے ہیں اور جب گفتگو کے اندر وزن ہو تو وقت پتہ نہیں چلتا اور ایسا ہی ہوا ہے کچھ میں چاہوں گا کہ جانے سے پہلے ہماری یوتھ کو خاص کر کے کیا میسج دینا چاہیں گے ابھی آپ نے ڈریسز کا اسکیم کا ایک رمضان چل رہے ہیں ظاہر سی بات ہے آپ کو پتہ کہ جب چاند رات کا ہوتا ہے تو اس وقت جو اوپر ہمارے جو بازار نہیں نہیں آپ عبادات کی بات کرنا چاہ رہے ہیں جی تو یہ سنت بھی ہے کہ ایک تو آپ کو اجر ملتا ہے اس کا نیکیوں کا بالکل ایسا ہی اور پھر دوسرے دن آپ کی عید ہوتی ہے تو عید کو جتنا اچھی طریقے سے منائیں گے کیونکہ ظاہر ہے آپ نے روزے رکھے آپ نے تراویاں پڑھی آپ نے عبادات کی تو اس کے انعام کے طور پہ آپ کو عید کا تحفہ دیا گیا ہے تو اچھا پھر دوسری بات یہ کہ صرف میں یہ کہنا چاہوں گا
کہ ہمارے جو مذہب ہے اس کے پانچ بنیادی اراکین ہیں, مطلب کلمہ طیبہ کے بعد روزہ نماز حج زکات, اور اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں وہ تمدن میں آتی ہیں اس میں چینج آتی رہتی ہے. بے شک. اور اس میں بنیادی جس طرح ایک عمارت ہوتی ہے اس کے جو سے پلر اور بیم ہوتے ہیں اس میں آپ کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے, اسی طرح ان میں بھی آپ کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے. کیونکہ آج کل آپ دیکھیں کہ بہت ساری افواہیں اڑتی رہتی ہیں کہ جناب یہ اس طرح تھا یہ اس طرح تھا, تو بس یہ کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھیں اور تفرقے میں نہ پڑیں. کیونکہ ہمارے یہاں آپ نے دیکھا کہ ابھی حال ہی میں فلسطین کا آپ نے دیکھا جی کہ ہم تفرقے میں پڑے تھے, شیعہ سنی اہل حدیث دیوبندی اس طرح کے جی, تو اس کو ختم کر کے ایک پیج پہ آ کے, اور جو اسلام دشمن ہے اس کے خلاف صف آ رہا ہو جائے, اور یہی ہمارا پیغام ہے. بے شک انشاءاللہ تعالی, امین سبحان اللہ تعالی, ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے. سبحان صاحب کی طرف آئیں گے, جاتے جاتے ایک بہت بہترین سا میسج دے دیجئے. بس یہی ہے کہ اپنی زندگی کے حصے میں نا کہیں نہ کہیں خوشبو سے تعلق جوڑے, اور یہ ایسا تعلق ہے جو کبھی آپ کو مایوس نہیں کرے گا, ہمیشہ آپ کو جو ہے نا وہ تر و تازہ رکھے گا, اور آپ کو جو ہے نا وہ ایک موٹیویشن جو ہے نا وہ ملتی رہے گی. ٹھیک ہو گیا شیف, آپ کی طرف آ رہے ہیں, آپ نے ڈش آؤٹ کر لیا ہے؟ بالکل. اجازت ہے آپ کے کچن میں آنے کی؟ بالکل, جلدی سے دکھا دیجیے. ہمارا شیک بھی ریڈی ہے. شیک کی ریسیپی ریکپ کر دیتی ہوں میں آپ کو, بتا دیتی. کیا بات. میں نے ایک پاؤ دودھ لیا, اس کے اندر چار میں نے بسکٹس ڈالے, چاکلیٹ فلیور کے آپ کوئی سے بھی ڈال سکتے ہیں, میں تو بلیک والے ڈالتی ہوں, ٹھیک ہے, وہ میں نے ڈالے. پھر اس کے بعد میں نے اس میں کراؤن فوڈ کی چاکلیٹ اسپریڈ جو ہے, جو ہم بریڈ پہ بھی لگا کے کھا سکتے ہیں, ہم کپ میں بھی کھا سکتے ہیں, کسی کے اوپر پور بھی کر سکتے ہیں, تو میں نے اس کے اندر 3 ٹیبل اسپونس ڈالے, ٹھیک ہے, اور چینی 2 ٹیبل اسپون, اور بس گرینڈ کر دیا, نہ آئس کریم نہ کریم نہ کچھ. کیا بات ہے, چلیں زبردست. کیا بات ہے, بالکل جی. مفتی صاحب سے بھی ہم چاہیں گے کہ ظاہر ہے کہ ایک آخری چھوٹا سا میسج جو مفتی صاحب دینا چاہیں. سر کیا دیں گے میسج آپ؟ سب سے پہلے تو جس طریقے سے سارا اسپم پرفیوم والے گفتگو کر رہے تھے, اس معاملے میں فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن. سب سے پہلا جو تاثر ہوتا ہے وہ لسانی تعارف بعد میں ہوتا ہے, جسمانی تعارف پہلے ہوتا ہے. تو اچھی خوشبو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو بڑی پسند تھی, لہٰذا یہ بڑا اچھا عالم بردار کر رہے ہیں. البتہ عنوان سے متعلق میں ایک یہ بات عرض کر دوں کہ ترک بدعت اور اتباع سنت سے متعلق اگر عملی نظارے آپ نے دیکھنے ہوں تو سعودی عرب ایسا شہر ہے کہ جس میں الانصار گروپ کے ساتھ میرا ہر سال حج عمرہ کے لیے جانا ہوتا ہے, ہمارے بہت پیارے بھائی ہیں اسامہ کامدار صاحب ان کے ساتھ, تو وہاں پر جو ہے یہ چیزیں خاص طور پہ سامنے نظر آتی ہیں اور عملی نمونہ جو ہے سامنے نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جزاک اللہ. اور مفتی صاحب آپ کا سب سے امپورٹنٹ کام, بالکل ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور روایت جو سلسلہ ہے وہ اسی طرح. بہت شکریہ سر آپ آئے ہمارے ساتھ, یہ روایت کوکنگ آئل کا ایک تحفہ ہے جو آپ کے لیے جائے گا. تھینک یو سو مچ. اسی طریقے سے صوبان صاحب آپ کے لیے ایک چھوٹا سا ہماری طرف سے نظرانہ ہے جو کہ روایت کوکنگ آئل کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے. بہت شکریہ. نعت خواں بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور جھلک کا یہ آئل ہے جو کہ نعت خواں کے لیے تھینک یو سو مچ آپ کے ساتھ جائے گا. تھینک یو سو ویری مچ. اور ساتھ ہی ساتھ اپنے تمام اسپانسرز کا بھی شکریہ ادا کر دیں جن کے تعاون سے آپ نے یہ ہماری زبردست بہترین سے ٹرانسمیشن دیکھی. اور اب چونکہ اجازت کا وقت ہے اور ہم جائیں گے کل بھی اسی پلیٹ فارم پر اسی جگہ, ہم سے آپ کی ملاقات ہوگی اسی ٹائم پر. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا, اللہ نگہبان. اور جاتے جاتے گزارش کریں گے ثنا خاں سے ہماری کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں اور اب کمی کا تصور بھی کیسا, جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں کوئی مونا لگاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا, جب سے تھاما ہے دامن تمہارا, یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں یا نبی.
करम है तुम्हारा, ये जो बारे